अबे तू हट जा, मैं उसे निकालता हूँ। ये रुको, ये ऐसे नहीं निकलेगा, इसे मैं काट के रख दूंगा इसे। अभी मालिक इसे 2 मिनट में काट देता हूँ। अबे रुक जा, ये तेरे बस की बात नहीं, इसे तुम मेरा दिमाग चाहिए। हट जाओ तुम दोनों, ना समझ कहीं के। अरे वाह मालिक, ये तो निकल गया। आप कितने होशियार हो। हाँ होशियार तो मैं हूँ, लेकिन फिर भी लोग मुझे गधे कहते हैं। ये लो अब जाओ काम पर।